इस चैनल पे दिखाई गई जो भी चीज़ अगर आप ख़रीदना चाहते हो तो आप खुद ओनर से डिटेल्स कंफर्म करो या खुद वहाँ जाके ख़रीदो। अगर आप ऐसा नहीं करते हो आगे जो भी होगा उसके ज़िम्मेदार आप खुद होंगे। हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू DMPSC। तो गाइज़ आज आप लोगों के लिए लाया है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का ये ब्रीडर जो कि अवेलेबल है फॉर सेल के लिए। बहुत ही सस्ते रेट में है। ब्रीडर जब हम बोलते हैं तो उसमें बहुत चीज़ें देखते हैं, जैसे कि आप लोग को पता ही है। तो ये इसमें आप देख सकते हैं बड़ी पेटी है, हाइट भी अच्छी है माशाल्लाह। इसके जो सिक्के हैं वो भी अच्छे हैं, कान की लेंथ से आपको क्वालिटी का पता लग गया रहेगा। सिक्के जो कोटा की प्राइड रहते हैं वैसे है, आप देख सकते हैं। अच्छा खासा भरा हुआ जानवर है ये। 8 दांत पे अवेलेबल है ये अभी फ़िलहाल। 70 से 75 किलो इसका वज़न रहेगा। 37 से 38 हाइट है इसकी, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, आप ही के सामने है। बहुत ही एग्रेसिव है, अच्छी चीज़ है ब्रीडिंग पर्पज़ के लिए, क्योंकि इसकी जो पेटी है, इसका जो कलर कॉम्बिनेशन, इसके सिक्के है, ये आपके बच्चों पे बहुत ही अच्छा इम्पैक्ट लेके आ सकती है। गुलाबी फीमेल के साथ अगर आप लगाते हैं तो अच्छा रिजल्ट भी मिल सकता है। 32,000 इज़ द आस्किंग प्राइस। जिस किसी को भी लेना है दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकता है। अच्छी चीज़ रीज़नेबल रेट में है। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। देखते रहो अपना चैनल। अल्लाह हाफ़िज़।